अभी निखिल हमारे सामने बिल्कुल फिट है, अभी पूरी तरीके से फिट है। डॉक्टर साहब ने एकदम मुझे फिट कर दिया। तो ये मुझे कभी मतलब ऐसा लगा ही नहीं था कि मैं प्रॉपर जो है फिर से जिम कर पाऊंगा या जिम में जा पाऊंगा। और इनको डॉक्टर ने लेकिन सर्जरी डॉक्टर बोल साहब दी। ने बिल्कुल पूरी तरह से मुझे ओके कर दिया। बाकी निखिल ने हमारे जो कराया था तो किसी डॉक्टर साहब को दिखाया था, उन्होंने वो सर्जरी वगैरह रिकमेंड कर दी कि और कभी भी लाइफ में जिम नहीं करना है। तो अभी मेरी मम्मी भी मुझे मतलब इतना होगी, मतलब मेरे पीछे पीछे भी बहुत परेशान रहती थी कि जिम जा रहे हो, जिम जानी ही नहीं है। दैट टाइम ही कैन डू एवरीथिंग। अभी इनके साथ कुछ ऐसा सीन नहीं है, सब कुछ भी नहीं, एकदम से मैं ओके हो गया, एकदम फिट फाट। चलो स्टार्ट करता हूँ।